अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्यारे भाइयों, सब कैसे? मैं उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। गाड़ी कैडिलैक है। इसमें अगर आप देख सकें तो मिसफायर है। इंजन के जो आरपीएम है ये स्टेबल नहीं है। ये लाइट से अप डाउन हो रहे हैं, बट गाड़ी जो है वो वाकई मिसफायर कर रही है। और इंजन जो है काफ़ी मतलब है कि साउंड भी है लाइट सा। और गाड़ी में बैठा हूँ तो फील हो रहा है कि गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है और मिसफायर कर रही है। ठीक है, अच्छा, अब मैं इसको फ़िक्स तो नहीं करूँगा क्योंकि मैंने कंप्यूटर लगा के स्कैन किया और इसमें चेक किया तो मेरे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है। इलेक्ट्रिशियन का कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और प्लस इसके अंदर कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है कि मैं सॉल्व करूं, बट मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करना चाहता हूं। अगर आप स्कैन करते हैं गाड़ी और आपको कंफर्म करना होता है कि इसके अंदर इलेक्ट्रिकल इशू है या मैकेनिकल इशू है या इसको मैनुअली चेक करना पड़ेगा। तो सिंपल सा है, मैंने इसको स्कैन किया तो इसके अंदर भी 300 का कोड आ रहा है। ठीक है, ये टेम्परेचर सेंसर इसका मे बी कनेक्टर किसी ने रिमूव किया था, डिस्कनेक्ट किया था। अब हमारा जो मेन प्रॉब्लम है वो है हमारा इसके साथ P0300 के साथ इंजन मिसफायर डिटेक्ट है। अच्छा, मैंने आपको ये थोड़ा सा गाइड करता हूँ। अगर मैं ठीक से गाइड कर पाया, कोशिश पूरी करूँगा। ओके, मैंने इसके लाइव डाटा में गया हूँ डाटा स्ट्रीम के अंदर। ओके ओके मिसफायर डिटेक्ट के अंदर गया हूँ। ओके, यहाँ पर अब देखें, कैलकुलेटेड कैटालिटिक। ओके, इसका टेम्परेचर अभी गाड़ी ज़रा ठंडी है तो ठीक है, बड़ा इशू नहीं है। ओके, ये देखें, इसमें सिलेंडर 1 मिसफायर हिस्ट्री में आ रहा है। ओके, नंबर 1 पर मिसफायर आ रहा है। प्लस यहाँ पर एक और चीज़ आपने देखनी है। अच्छा, इसमें सिलेंडर 1 इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट स्टेटस नॉट रन। ओके, नॉट रन। ओके, इट्स मीन कि यहाँ पर कोई इशू नहीं है। ओके, उसके बाद ये सेकंड पे आप देखें, सिलेंडर 1 इंजेक्टर डिसेबल्ड मिसफायर डिटेक्ट नो। मतलब है कि अगर आपका 1 नंबर सिलेंडर जो है वो डिसेबल हो गया, उसकी वजह से मिसफायर हो रही है। नहीं, इस वजह से नहीं है, वो कह रहा है कि नो। इसी तरह सेम 2 के ऊपर आ जाए, मिसफायर 2 नंबर जो है, यहाँ पर भी लाइट से मिसफायर है। ओके, यहाँ पर भी सेम आप इंजेक्टर को देख रहे हैं कि उसका कंट्रोल सर्किट स्टेटस ओके है और नॉट रन। ओके, नो, इसमें भी 2 नंबर इंजेक्टर में मिसफायर नहीं है। प्लस 3 नंबर, इस पर भी लाइट से मिसफायर है। ओके, हो गया। इसके बाद प्लस हम 4 नंबर पर आते हैं तो 4 नंबर के ऊपर भी लाइट से मिसफायर है। ओके, और इंजेक्टर में भी इसका इशू नहीं है क्योंकि इसमें भी ओके, नॉट रन। ओके, ये ठीक है। ओके, प्लस इसके बाद हम आ जाते हैं 5 नंबर पर। ओके, ये भी सेम है। ओके, यहाँ पर हमारा प्रॉब्लम है 6 नंबर सिलेंडर जो है, 6 नंबर सिलेंडर, इस पर ऊपर मिसफायर है। और आप हिस्ट्री में आप देखेंगे इसके तो काफ़ी मतलब है कि ज़्यादा मिसफायर हो चुकी है 6 नंबर सिलेंडर पर। ओके, क्या इसका इंजेक्टर हमारा प्रॉब्लम कर रहा है? नहीं, इंजेक्टर हमारा प्रॉब्लम नहीं कर रहा। और डिसेबल मिसफायर डिटेक्ट नो, यहाँ भी हमारा इंजेक्टर ओके है। 7 नंबर पर भी लाइट से मिसफायर है और 8 नंबर पर भी लाइट से मिसफायर है। इट्स मीन कि हमारे इंजेक्टर बिल्कुल काम कर रहे हैं। इसके अलावा अब मैं चेक करवाता हूँ आपको कॉइल। ओके, इग्निशन कॉइल, यहाँ पर आप देखें। ओके, यहाँ पर वो कह रहा है इग्निशन कॉइल 1 कंट्रोल सर्किट हाई वोल्टेज टेस्ट स्टेटस ओके, नॉट रन। ओके, इट्स मीन कि यहाँ पे भी ओके है। अगर यहाँ पर कुछ भी ऐसा होता तो यहाँ तो फिर उसने
बिल्कुल ही नॉट रन पे दे देना था, या फिर यहाँ पर इसमें किसी भी अब कोई भी है, फॉर एग्जांपल ये इग्निशन कॉइल 1 कंट्रोल सर्किट लो वोल्टेज टेस्ट स्टेटस यहाँ ओपन में आ जाना था, तो यहाँ पर उसने किसी भी एक पर फॉल्ट दे देना था। और आप चेक भी कर सकते हैं, अगर आप उसका कनेक्टर रिमूव करेंगे, डिस्कनेक्ट करेंगे कॉइल का, तो यहाँ पर आपको मोस्टली यहाँ पर सर्किट ओपन पे यहाँ पर आपको फॉल्ट आ जाएगा, आप अगर मैनुअली चेक करेंगे तो। लेकिन अभी यहाँ पर फॉल्ट नहीं है, नंबर 1 कॉइल पर भी नहीं है, नंबर 2 पर भी नहीं है, सेम इसी तरह ये अपना काम कर रही हैं। कॉइल जो है ना ये भी ठीक काम कर रही हैं, 2 नंबर भी, 3 नंबर भी, 4 नंबर भी, ओके 5 नंबर भी, 6 नंबर भी, ओके 6 नंबर पे मिसफायर है, तो क्या आया कि हमारी कॉइल में मिसफायर है। ओके इग्निशन कॉइल 6 नो, इसमें भी हमारा नहीं है, नॉट रन ओके, नॉट रन ओके, इट्स मीन कि वो अपना पल्स जो है ना वो ठीक दे रही हैं, नो प्रॉब्लम। 7 नंबर भी, 8 नंबर भी, ओके ठीक है। इग्निशन कॉइल सप्लाई वोल्टेज बैंक 1 और बैंक 2 ओके है, ऑन है, मतलब है कि बैंक 1 और बैंक 2 8 सिलेंडर गाड़ी है, तो इसमें बैंक 1 और बैंक 2 दोनों में सप्लाई कॉइल की तरफ से ओके है। और प्लस उसके बाद उन्होंने नीचे दिया है, वो कह रहे हैं कि इंजेक्टर ड्यूटी साइकिल बैंक 1 और बैंक 2 इसमें सेम है, मतलब है कि ये भी ठीक काम कर रहे हैं। ये देख रहे हैं, ये बिल्कुल ठीक काम करे। पूरा जो इंजेक्टर 8 सिलेंडर गाड़ी है, तो इसमें जो इंजेक्टर हैं 4 सिलेंडर लेफ़्ट साइड पे और 4 सिलेंडर राइट साइड पर, बैंक 1 और बैंक 2 इनमें भी सप्लाई जो है ना इंजेक्टर की वो बिल्कुल ठीक है। ओके अब हमारा 6 नंबर पे मिसफायर है, तो इसमें यह भी पॉसिबिलिटी है कि हमारा मुमकिन है कि इसका एक शरी आता है जो वाल्व होते हैं इसके, मैं वो भी आपको लाइट सा उसका थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि 6 नंबर जो मिसफायर जब होती है गाड़ी के अंदर, 8 सिलेंडर अमेरिकन गाड़ी जो है ना, ये कैडिलक है या GMC है, ताहू और शेवरले, इनमें कोई भी शेवी इनमें अगर कोई आती है तो इनमें मिसफायर आता है। ठीक है ओके, मैं इसको सिलेक्ट किया, सॉरी आपको बताया नहीं है। आपने क्या करना है, लाइव डाटा में आएंगे, सॉरी 1 मिनट, यहाँ पर आपने आना है सिलेंडर डीएक्टिवेशन डाटा, यहाँ पर आपने आना है। ओके इसके अंदर जाना है, डाटा स्ट्रीम के अंदर लाइव डाटा आपने चेक करना है, डाटा 1 पे कर जाओ। ओके सिलेक्ट 1। ओके अच्छा यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, अगर सिलेंडर 1 डीएक्टिवेशन सोलेनॉइड वाल्व कमांडेड ऑफ है, इट्स मीन कि हमारी गाड़ी ये तब हमारा काम करना शुरू करता है, ये जो सोलेनॉइड हैं ये वाले हमारे सिलेंडर के तब काम करना शुरू करते हैं जब हम गाड़ी चलाते हैं और गाड़ी की स्पीड होती है, तो ये 4 सिलेंडर पे ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, इसमें ये अभी ऑफ है, और जब हम गाड़ी चलाते हैं हमारी 80-100 स्पीड आती है, तो गाड़ी में मतलब है कि ये कन्वर्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली, 8 सिलेंडर से 4 सिलेंडर पे चला जाता है। ठीक है, V8 से L4 पे आ जाता है ये। अच्छा अब आपने ये देखना है कि ये तब ऑन होगा जब हमारी गाड़ी चल रही होगी। ओके गाड़ी स्पीड में है तो ये कन्वर्ट होता है, शिफ्ट हो जाता है 8 सिलेंडर से 4 सिलेंडर पर, इसका ये काम होता है। और ये अभी राइट नाउ जो है ना ये ऑफ है। अगर यहाँ पर ऑन होता तो इट्स मीन के हमारा प्रॉब्लम है 1 नंबर जो है ना ये सोलेनॉइड वाल्व जो बिल्कुल मैनीफोल्ड के नीचे आता है, तलाजे के नीचे आता है, उसमें के अंदर फॉल्ट होना था। बट यहाँ पर ये ऑफ है और नॉट रन है, ओके है। ओके 1 नंबर भी है और 4 नंबर भी सेम ऐसे ही है, ओके है, नो इशू। और 6 नंबर इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये भी बिल्कुल ठीक है, ओके है, नॉट रन है। ठीक है, और सिलेंडर 7 डीएक्टिवेशन सोलेनॉइड वाल्व ऑफ है। ओके
अच्छा, इसके अंदर ये एक चीज़ मुझे थोड़ी सी डिफरेंट लग रही है, थोड़ा इसमें फ़र्क आ रहा है। सिलेंडर 6 डीएक्टिवेशन सोलेनॉइड वाल्व कंट्रोल सर्किट हाई वोल्टेज टेस्ट स्टेटस नॉट रन, ओके। बट इसमें ऑन और ऑफ़ वाला सिस्टम नहीं है। ये जिस तरह आप देख रहे हैं सिलेंडर 7 है, इसमें ऑफ़ है, बट 6 नंबर पर नहीं है, ऑप्शन ही इन्होंने नहीं दिया। मे बी ये सपोर्ट नहीं कर रहा या क्या इशू है। ये जो स्कैनर है ये नहीं सपोर्ट कर रहा, बट नो आइडिया। बट इसमें नहीं है, और हमारा मिसफायर भी 6 नंबर सिलेंडर पर है, 6 पर है। मैं आपको इसको एक और तरीक़ाकार बताता हूँ, अगर आपको कंफर्म करना हो। एक्टिव टेस्ट में जाएंगे आप, एक्टिव टेस्ट में जाकर सिलेंडर डीएक्टिवेशन, ओके, यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर हमने चेक करना है 6 नंबर सिलेंडर, ओके। ठीक है, ओके। यहाँ पर देखें ऑफ़ है, यहाँ पर आप आ जाएँ और देखें एक्टिव टेस्ट के अंदर आएंगे तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर वो ऑफ़ है, ऑन नहीं है, ठीक है। और स्टेटस भी नॉट रन है। अच्छा, मैं इसको ऑन करता हूँ, ओके, गाड़ी बंद हो गई है और ये बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, ओके। तो मैं वापस आता हूँ। इस तरह मतलब है कि अगर आपके इंजन में मिसफायर हो रही है तो आप इसको चेक कर सकते हैं कि आया कि हमारा इलेक्ट्रिकल इशू है या फिर हमारा मैकेनिकल इशू है। अगर हमारा कोई इलेक्ट्रिकल इशू होता तो फिर हमें ज़रूर डाटा स्ट्रीम में हमें बता दिया जाता कि हाँ जी, आया कि यहाँ पर आपका मसला है। आपका अगर आप सऊदीया में हैं तो चलो भाई कारबा चेक करो, इसका ये मसला है, ये गाड़ी मिसफायर कर रही है, तफ्तफा कर रही है, तो आप जो है इसको चेक करो। तो बेचारा कार भाई वो इधर उधर भागता रहता है और समझ नहीं आती। थैंक यू, आपने अपना कीमती टाइम दिया, और आपको कुछ वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा ऐसी कोई वीडियो आए तो आपके साथ शेयर कर सकूं। अल्लाह हाफिज़।